ईट क्रो, शर्मिंदगी के साथ अपनी गलती मानना। He had to eat crow after falsely accusing her. गलत आरोप लगाने के बाद उसे शर्मिंदा होकर माफ़ी मांगनी पड़ी। नेक्स्ट वी हैव ईट अवे एट समवन, किसी को मानसिक रूप से परेशान करना। गिल्ट वॉज ईटिंग अवे एट हिम, अपराध बोध उसे अंदर ही अंदर परेशान कर रहा था। और वी हैव वन मोर एग्जाम्पल, हिज कॉन्स्टेंट क्रिटिसिज्म एट अवे एट हर सेल्फ कॉन्फिडेंस, उसका लगातार उसका आलोचना करना, उसका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस था ना, उसको अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। ईट अप समथिंग, देखिए जब भी हम फ्रेजल वर्ब यूज़ करते हैं कंफ्यूज्ड नहीं होना है, क्योंकि एक फ्रेजल वर्ब के डिफरेंट मीनिंग्स होते हैं, ठीक है। इसका मीनिंग किसी चीज़ को पूरी तरह से खाना भी होता है, बट इनफॉर्मल वे में जब हम किसी को बहुत पसंद करते हैं, किसी चीज़ को हमें बहुत अच्छी लगती है, ठीक है, तभी भी हम इसको यूज़ करते हैं। द ऑडियंस एट अप हिज परफॉर्मेंस, दर्शकों ने उसकी परफॉर्मेंस को बहुत पसंद किया। नेक्स्ट वी हैव ईट लाइक अ पिग, गंदे तरीके से या बहुत ज़्यादा खाना। ही ईट्स लाइक अ पिग, हिज टेबल मैनर्स आर टेरेबल, मतलब वह बहुत ही गंदे तरीके से खाता है और उसकी टेबल मैनर्स तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। ईट वंस फीलिंग्स, भावनाओं को व्यक्त न करना और अपने अंदर ही रखना। इंस्टेड ऑफ टॉकिंग अबाउट हर प्रॉब्लम्स शी जस्ट ईट्स हर फीलिंग्स, अपनी समस्याओं के बारे में बात करने के बजाय वह अपने जज्बातों को अंदर ही रखती है। Then we have eat one's words, अपनी कही बात को वापस लेना। She laughed at my idea, but later she had to eat her words. पहले तो वो मेरे विचार पर हंसी थी, लेकिन बाद में उसे अपनी बात वापस लेनी पड़ी। To have one's cake and eat it too. It means एक साथ दो चीज़ों को पाना जो संभव ना हो। You can't have your cake and eat it too. Choose one option. तुम एक साथ दोनों चीज़ें नहीं रख सकते, कोई एक विकल्प चुनो। Eat someone out of house and home. किसी के घर का सारा खाना खा लेना। My teenage son eats me out of house and home. मेरा किशोर बेटा इतना खाता है कि जैसे घर का सारा खाना ही ख़त्म कर देगा। ऐसा होता है कई बार जब ग्रोइंग एज होती है ना, तो कुछ बच्चों की डाइट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। So then we can use this phrasal or phrasal expression. Eat dirt, अपमान सहना या हार मानना। After the defeat, they had to eat dirt. हार के बाद उन्हें अपमान सहना पड़ा। Then we have eat and run. जल्दी में खाना और तुरंत चले जाना। He always eats and runs, never stays to chat. वह हमेशा जल्दी खाता और तुरंत चले जाता है, कभी बात भी नहीं करता। Then we have eat like a horse. बहुत ज़्यादा खाना। After the long hike, he ate like a horse. लंबी सैर के बाद उसने बहुत ज़्यादा खाना खाया। सैर मतलब हाइक, जब जैसे हम कहीं पे हाइकिंग के लिए जाते हैं, तो जस्ट कीप दिस थिंग इन माइंड। नेक्स्ट वी हैव ईट समवन अलाइव, किसी को बुरी तरह हराना या नुकसान पहुंचाना। इफ़ यू डोंट प्रिपेयर वेल द कॉम्पिटिशन विल ईट यू अलाइव, अगर तुम अच्छी तैयारी नहीं करोगे तो प्रतियोगिता में तुम्हें बुरी तरह हार मिलेगी या ये प्रतियोगिता तुम्हें हरा देगी। नेक्स्ट इज ईट हम्बल पाई, अपनी गलती स्वीकार करना और शर्मिंदा होना। आफ्टर बोस्टिंग सो मच ही हैड टू ईट हम्बल पाई व्हेन ही फेल्ड, बड़ा घमंड करने के बाद जब वो असफल हुआ तो उसे शर्मिंदगी उठानी पड़ी और स्वीकार करना पड़ा कि मैं तो बस ऐसे ही फेंक रहा था।